सम्मानित जनों से निवेदन है कि कृपया अपना ध्यान इधर कीजिए। वह पल आ पहुंचा है जिसका आप सभी को बेसब्री से इंतजार था। खुशियों से सजी, उत्साह से भरी हमारे चहेते दूल्हे राजा की बारात अब इस मार्ग से आगे बढ़ रही है। आज की ये रात सिर्फ एक रस्म नहीं बल्कि एक खूबसूरत याद बनने जा रही है। लाइटें जगमगा रही हैं, संगीत हवा में घुल चुका है और दिलों में उमंगें जग चुकी हैं। तो आइए इस खास घड़ी का स्वागत खुले दिल और मुस्कान के साथ करें। पेश है दूल्हे राजा की शाही बारात आप सभी के आशीर्वाद के साथ। कृष्णा म्यूजिक, लोहरान बस्ती, चित्रसेनपुर। देवर जी जरा इधर आइए। क्या आपने देखा आज डीजे की एंट्री कितनी शानदार है। ऐसा लग रहा है जैसे बारात नहीं कोई रॉयल शो शुरू हो गया हो। और ये लाइटिंग, वाह जी वाह, मानो हर कदम पर खुशियां चमक रही हों। साउंड भी इतना प्योर है कि बारात का हर सदस्य खुद व खुद मुस्कुराने लगता है। अरे भाभी जी बिल्कुल सही कह रही हैं आप। MS DJ बेस किंग की एंट्री ने तो सच में पूरा का पूरा माहौल ही बदल के रख दिया। दूर से ही लाइटिंग देख के ऐसा लग रहा था कि आज का आयोजन कुछ खास होने वाला है। और ये साउंड, वाह, ऐसा लगता है कि हर बीट के साथ खुशियां और जोश दोनों बढ़ रही हैं। बाराती भी डीजे की धुन पर अपने आप ही नाचने लगे। देवर जी सच कहूँ तो आज की रात MS DJ बेस किंग जिला बनारस वाले इस बारात को एक अलग ही चमक दे रहे हैं। चलो इस डीजे के ऑपरेटर भाई से कहें कि माहौल को थोड़ा और खूबसूरत बना दे। ये रात हम सब के लिए यादगार बननी चाहिए। भाभी जी आज की रात सिर्फ दूल्हे राजा की ही नहीं बल्कि MS DJ बेस किंग जिला बनारस वाले की भी एंट्री ग्रैंड है। ऑपरेटर भाई बेस को थोड़ा और मिक्स कीजिए मगर क्लास बनाए रखिए। बारात आ चुकी है, अब माहौल जगमग होना चाहिए। This is the DJ Krishna music production from Loharan Basti, Chitrasenpur.